हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल जॉब फॉर्म फिल में। आज मैं आपसे इस वीडियो में असम राइफल में जो जीडी और ट्रेडमैन की भर्ती निकली हुई है उसके बारे में डिस्कस करूंगा और ये भी बताऊंगा कि उसके लिए आप एलिजिबल है या नहीं और इस पोस्ट को आप कैसे घर पर ही अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एरो के सामने जो सब्सक्राइब का रेड बटन है उसको दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल का आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि जो आप मेरी आगे आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये देखिए फ्रेंड्स, असम राइफल रिक्रूटमेंट 2018 में टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 213 हैं। इसमें सोल्जर, इलेक्ट्रीशियन, कुक एंड अदर पोस्ट हैं। इसकी स्टार्टिंग डेट 31 मार्च 2018 है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 213 है और इसके लिए कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है। इसकी इम्पोर्टेंट डेट, जो इसकी लास्ट डेट ऑफ सबमिशन एप्लीकेशन की है, वो 27 अप्रैल 2018। इसकी मिनिमम एज 18 ईयर है और मैक्सिमम एज 38 ईयर है। एज रिलैक्सेशन इज़ एप्लीकेबल एज पर रूल्स। वैकेंसी डिटेल की बात करें तो पोस्ट वाइज इसमें जो जीडी की पोस्ट है उसके लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 171 है। इसके लिए क्वालिफिकेशन 10th पास है। क्लर्क की टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 10 है और इसके लिए आप +2 पास होने चाहिए। पर्सनल असिस्टेंट की एक वैकेंसी है। इसके लिए आप +2 विद टाइपिंग नॉलेज होनी चाहिए। रेडियो मैकेनिक की वैकेंसी 2 है। इसके लिए आप +2 प्लस रेडियो मैकेनिक का डिप्लोमा होना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन की टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 2 है। इसके लिए आप 10th पास विद ITI होनी चाहिए। नर्सिंग असिस्टेंट की टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 1 है। इसके लिए आप 10th पास होने चाहिए। फीमेल अटेंडेंट की टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 1 है। इसके लिए आप 10th पास होने चाहिए। कुक की 8, सफाई मेल की 4, वाशरमैन की 5, बार्बर की 3, बूट रिफाइनर की 2, टेलर की 1 वैकेंसी है और इन सभी पोस्ट के लिए आप 10th पास होने चाहिए। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं आपको बताऊंगा कि इस पोस्ट के लिए क्या क्या फिज़िकल एलिजिबिलिटी है और इस पोस्ट को फीमेल और मेल दोनों कैसे अप्लाई कर सकते हैं। इसकी अगर फिज़िकली एफिशिएंसी की बात करें तो फिज़िकली हैंडीकैप पर्सन मेल और फीमेल जो है इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। मैक्सिमम हाइट की बात करें तो 170 सेंटीमीटर मेल के लिए और 157 सेंटीमीटर फीमेल के लिए इसकी मैक्सिमम हाइट है। वेट की बात करें तो वेट हाइट के अनुसार ही लिया जाता है। अगर चेस्ट की बात करें मेल कैंडिडेट के लिए तो अनएक्सपैंड 76 सेंटीमीटर और एक्सपैंड 81 सेंटीमीटर होना चाहिए। रनिंग की बात करें मेल कैंडिडेट के लिए तो 5 किलोमीटर रनिंग है। इसको आपको 24 मिनट में कंप्लीट करना होगा। और अगर फीमेल की रनिंग की बात करें तो 1600 मीटर रनिंग है और इसको आपको 8.5 मिनट में कंप्लीट करना होगा। इससे आगे बात करते हैं कि आप इन फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस वैकेंसी को अप्लाई करने का मोड ऑफलाइन है, यानी कि आप इसे ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और इसे अप्लाई करने के लिए ये जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म है इसे फिल करना होगा। आगे भी है इसका एप्लीकेशन फॉर्म। इस पूरे फॉर्म को फिल करना होगा और इसके साथ आपको सेल्फ अटेस्टेड
एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन का सर्टिफिकेट यानी कि 10th पास का सर्टिफिकेट, डोमिशियल सर्टिफिकेट, रेजिडेंस का सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, टेक्निकल, ITI सर्टिफिकेट अकॉर्डिंग टू ट्रेड यानी कि आप जिस ट्रेड में अप्लाई करना चाहते हैं उसका डिप्लोमे का, ITI का, टेक्निकल कोई भी सर्टिफिकेट आपको इसके साथ अटैच करना होगा। और एड्रेस प्रूफ के लिए आपको पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी इसके साथ अटैच करनी होगी और इसे एक एनवल्प में डालकर जो नीचे एड्रेस दिया हुआ है इस पर आपको पोस्ट कर देना है। एड्रेस डायरेक्टरेट जनरल असम राइफल रिक्रूटमेंट ब्रांच, लेटकोर, शिलांग, मेघालय। इस एड्रेस पर आपको इसे पोस्ट कर देना है। तो फ्रेंड्स, ये एक बहुत अच्छी पोस्ट है, इसे आप मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आप मेरी आने वाली सभी वीडियो देख सकें और मेरी इस वीडियो को